अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नाज़िया और मैं अपने चैनल वंडर्स ऑफ किचन में आपको वेलकम कहती हूं। हमारी आज की रेसिपी है चिकन टिक्का पिज़्ज़ा ऑन तवा। जिसके इंग्रेडिएंट्स ये हैं। इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले चिकन टिक्का टॉपिंग रेडी करेंगे, जिसके लिए एक पैन में ऑयल डालेंगे। फ्लेम को हाई रखेंगे और इसमें चिकन ऐड कर देंगे। चिकन को हम कलर चेंज हो जाने तक पकाएंगे। अब इसमें लहसुन पाउडर, अदरक पाउडर और होममेड टिक्का मसाला डाल देंगे। इस रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास गार्लिक और जिंजर पाउडर नहीं है तो आप लहसुन अदरक का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे ढककर 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे। दस मिनट हो चुकी हैं और चिकन अच्छी तरह कुक हो गई है। और फ्लेम को हाई कर देंगे और जो पानी बच गया है उसे भी खुश्क कर लेंगे। चिकन रेडी है और फ्लेम को बंद कर देंगे। अब पिज़्ज़ा बेस रेडी करेंगे। हम ऐसी पिज़्ज़ा बेस रेडी कर रहे हैं जिसे नीट करने की या प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है। के लिए एक बाउल लिया है, इसमें मैदा डालेंगे, खुश्क दूध डालेंगे, बेकिंग पाउडर, यीस्ट, चीनी, नमक, मिक्स हर्ब्स और ओरिगानो डाल देंगे। सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब इसमें नीम गर्म पानी डाल देंगे। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस बैटर से आप 2 पिज़्ज़ा रेडी कर सकते हैं। अब आखिर में इसमें ऑयल ऐड करेंगे और ऑयल को भी मिक्सचर में मिक्स कर लेंगे। इस मिक्सचर को रेस्ट देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, इसे हम फ़ौरन ही पिज़्ज़ा रेडी कर सकते हैं। अब बेकिंग और टॉपिंग करेंगे, जिसके लिए एक तवा लिया है। ब्रश की मदद से इस पर ऑयल लगा देंगे। अब इस तरह से पिज़्ज़ा बेस को फैला देंगे। आप न्यू रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फ्लेम को हमने इस स्टेज पर बिल्कुल लो रखा हुआ है।
अब इसे लो फ्लेम पर ही 2 से 3 मिनट के लिए पकाएंगे। जब इस तरह से सब जगह से बेस कुक हो जाएगी तो हम इस पर टॉपिंग करेंगे। सबसे पहले हम पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। ये होममेड पिज़्ज़ा सॉस है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। सब जगह पे स्प्रेड करेंगे सॉस को। अब इस पर ग्रेट किया हुआ मोज़रेला चीज़ लगाएंगे। हाफ हम अभी यूज़ करेंगे और हाफ बाद में यूज़ करेंगे। जो चिकन हमने रेडी करके रखी है वो डालेंगे। मशरूम्स ऐड करेंगे। कटी हुई शिमला मिर्च डालेंगे। आप चाहें तो प्याज टमाटर वगैरह भी डाल सकते हैं। चीज़ डालेंगे। ब्लैक ऑलिव्स डालेंगे। ओरिगानो, और कुटी हुई लाल मिर्च स्प्रिंकल करेंगे। अब इसे ढककर लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पकाएंगे। दस मिनट हो चुके हैं और पिज़्ज़ा रेडी है। चीज़ भी अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है। मैं आपको इसका बेस दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा बेस इसका रेडी हुआ है। तो रेडी है मज़ेदार सा चिकन टिक्का पिज़्ज़ा ऑन तवा। इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप YouTube पर वंडर्स ऑफ किचन की और भी रेसिपीज़ को ट्राई कर सकते हैं और पसंद आए तो फैमिली एंड फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।